दूरी रहना। यहाँ आ जाओ यार। कैसे हो भाई लोग? लगता है बच्चे ने चोंच मारी। बच्चों, ये है जाबाज ईगल बाबा, हमारे रक्षक, हमारे हीरो। पर बरसों से इन्हें किसी ने नहीं देखा। हमारे ईगल बाबा लापता हैं। जाबाज ईगल बाबा वापस कब आएंगे? आँख पे मूंछ, क्या तुम